नीलम जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है। नीलम जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है। नीलम जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है। नीलम जी, आपको रिंगटोन पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके प्यारा सा कमेंट कीजिएगा। थैंक यू।